क्या आप जानते हैं एक ऐसे परिंदे के बारे में जिसका रिस्क ऊपर वाले ने मगरमच्छ के मुंह के अंदर रखा है? इस बर्ड का नाम है इजिप्शियन फ्लोवर बर्ड, जो कि अपना खाना मगरमच्छ के मुंह से हासिल करती है। वैसे तो मगरमच्छ के पास आने से ही हर जानवर डरता है, लेकिन ये बर्ड जब मगरमच्छ के पास आती है तो ये मगरमच्छ खुद ही अपना मुंह खोल के आराम से बैठ जाता है। वैसे तो अगर मगरमच्छ चाहे तो वो 1 मिनट के अंदर अंदर ही इस बर्ड का काम तमाम कर सकता है, लेकिन हैरानी वाली बात यही है कि वो ऐसा नहीं करता, बल्कि जब तक ये बर्ड अपना खाना आराम से खा नहीं लेती वो वहाँ से हिलता तक नहीं है।